हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हरे मटर की कचौड़ियों की रेसिपी। इसके साथ ही कुछ ऐसी इजी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी कि जब कभी भी आप भरे हुए पराठे या फिर कचौड़ियाँ बनाएंगे वो कभी भी फटेगी नहीं, एकदम फूली फूली परफेक्ट बनकर तैयार होंगी। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कचौड़ियों के लिए हम डो तैयार करेंगे। तो डो के लिए मैंने लिया है 4 कप मैदा। आप चाहें तो गेहूं का आटा और मैदा दोनों मिक्स करके भी डो तैयार कर सकते हैं। अब इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर, 1 टीस्पून चीनी और थोड़ा सा नमक। मैंने लगभग आधा टीस्पून नमक ऐड किया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसके बाद मोइन के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ करीब 5 टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो घी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन घी जब ऐड कीजिएगा तो थोड़ा कम ऐड कीजिएगा। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एकदम सॉफ्ट डो बनाकर हमें तैयार करना है। डो हार्ड नहीं होना चाहिए और बहुत अच्छे से गूंथना है ताकि इसमें अच्छे से लचीलापन आ जाए। इसके बाद चिकना कर लेंगे डो को और करीब 20 मिनट के लिए इसे रेस्ट पर रख देंगे। तो जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हम कचौड़ियों के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो जिसके लिए एक मसाला तैयार करना है, तो मैंने पैन में ऐड कर दिया है 1 टेबल स्पून ज़ीरा, 1 टेबल स्पून सौंफ और 5-6 सूखी लाल मिर्ची और आधा टीस्पून काली मिर्च ऐड किया है। धीमी आंच पर इसे थोड़ी देर के लिए भून लेना है और इसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे, इसे ठंडा कर देंगे और एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 1 टीस्पून यहाँ पर मैंने चीनी ऐड किया है और आधा टीस्पून ही मैंने यहाँ पर हींग ऐड कर दिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें पीस लेना है और एकदम पाउडर बना लेना है। तो पाउडर इसका तैयार हो चुका है। अब इसके बाद इसी ग्राइंडर जार में हम रफली कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। बिना पानी के इसे हमें दरदरा सा पीस लेना है। तो इसका दरदरा सा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसके बाद एक बाउल में मैंने लिया है करीब 3 कप फ्रेश मटर। इसे मैंने 20 मिनट के लिए गर्म पानी में सोख करके रख दिया था ताकि इसके दाने जो है वो सॉफ्ट हो जाए। तो मटर के दाने सॉफ्ट हो चुके हैं। जब भी आप पेस्ट बनाएं तो इस तरीके से गर्म पानी में सोख करके रख दें, तो इससे पेस्ट बनाने में आसानी होती है। अब बिना पानी का ही हमें इसका पीस कर पेस्ट तैयार करना है। बहुत ज़रूरत लगे तो 1 से 2 टेबल स्पून हम यहाँ पर पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दाने नहीं होने चाहिए। एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करना है इसका। अब इसके बाद पैन में मैंने ऐड कर दिया कुकिंग ऑयल। इसके बाद ऐड कर दिया है आधा टीस्पून मंगरेल। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे 2 टेबल स्पून करीब अदरक हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने तैयार किया थोड़ी देर पहले। आँच को बिल्कुल धीमा रखेंगे, फ्लेम को तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो अदरक जल जाएगा। इसके बाद जो सूखे मसाले थे वो भी ऐड कर देंगे। अभी तक मैंने फ्लेम को धीमा ही रखा हुआ है। इसके बाद ऐड कर देंगे जो हमने पेस्ट बनाकर रखा हुआ है वो। इसके बाद पेस्ट को ऐड करने के बाद हम फ्लेम को हाई कर देंगे और इसके बाद हम स्वाद के हिसाब से नमक भी यहाँ ऐड कर देंगे। तो मैंने करीब इतने पेस्ट के लिए 1 टीस्पून नमक का इस्तेमाल किया है। अब मिक्सचर को हमें अच्छे से भूनना है और लगातार चलाते रहना है जब तक ये ड्राई नहीं हो जाए। तो मिक्सचर लगभग ड्राई हो चुका है। इसमें हम धनिया हरा कटा हुआ ऐड कर देंगे और मिक्सचर को थोड़ा सा हमें ठंडा होने देना है। तो जब तक हमारा मिक्सचर ठंडा हो रहा है, हमारा डो भी रेस्ट कर चुका है। 2 मिनट के लिए इसे अच्छे से मसल लेंगे। इसके बाद छोटी छोटी जैसे चपाती के लिए लोइयाँ बनाते हैं उस तरीके से लोइयाँ बना लेनी है, कटोरी का शेप दे देना है। और स्टफिंग की मैंने मैंने छोटे छोटे गोल गोल लड्डू बना कर रख लिए थे, गोलियाँ बना कर रख ली थी। उससे मैंने इसे भरने में आसानी होती है। इसके बाद अच्छे से इसे सील कर लेंगे और जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ इसी तरीके से हमें अच्छे से हथेलियों से इसे प्रेस करना है ताकि जहाँ से सील हुआ है वहाँ से खुले नहीं। आटा मैदा डस्ट करके इसे हल्के हाथों से बेलेंगे और हमें बहुत पतला नहीं करना, इसे थोड़ा मोटा ही रखना है। और किनारे भी अच्छे से बेल लेंगे ताकि बहुत मोटे ना रहें। तो जब कभी भी आप पराठे या फिर कचौड़ियाँ भरी हुई बनाएं तो हमें स्टफिंग के हिसाब से डो तैयार करना होता है। यानी हम अगर ड्राई स्टफिंग है तो हम सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे और स्टफिंग हमारा बहुत सॉफ्ट है तो हमें एकदम सॉफ्ट आटा लगाना होता है इसका। तभी जाकर हमारी कचौड़ियाँ या पराठे जब भी बनते हैं वो ना तो बेलते वक्त और ना ही पकाते वक्त फटते हैं। तो अब हाई फ्लेम पर अच्छे से कचौड़ियों को अच्छा सुनहरा फ्राई करके निकाल लेंगे। तो ज़बरदस्त एकदम विंटर सीज़न स्पेशल तैयार हो चुकी हैं ये हरे मटर की कचौड़ियाँ। आप भी बनाइए और अपने फैमिली मेम्बर के साथ एंजॉय कीजिए।